हेलो दोस्तों, नमस्कार। और कैसे सभी साथी और दोस्त बहुत ही अच्छे होंगे, मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं ऐसे प्रोडक्ट के बारे में जिसका नाम है कफ वेदा सिरप। दोस्तों, ये अपने यहाँ पे बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है। मैं अपना बताऊं, मुझे आज से 2 महीने पहले इतनी ज़्यादा हालत खराब थी कि ना मैं कुछ खा पाता था, ना सो पाता ढंग से, है ना। खांसी इतनी थी, जुकाम इतना था कि मुझे रहा नहीं जा रहा था। फिर मैंने सोचा यार कफ वेदा सिरप का मैंने इस्तेमाल किया दोस्तों, आज मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ दोस्तों। अगर आपको ये मंगवाना है तो दिए गए नंबर कॉन्टैक्ट कर सकते हो, घर बैठे मंगवा सकते हो दोस्तों। जय हिंद साथियों, तो नेक्स्ट वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर कर देना। जय हिंद, जय भारत।